केंट फार्मास्यूटिकल्स प्रस्तुत करता है कोरेक्स कफ सिरप। कोरेक्स स्पस्मोडिक खांसी के साथ साथ काली खांसी के नैतिक उपचार के लिए एक आदर्श कफ सिरप है। ये जटिलताओं से जुड़े श्वसनपथ में विविध संक्रमणों के लक्षणों को, छाती में दर्द के साथ कठोर और सूखी खांसी, शीत संवेदनशील समस्याओं, धूम्रपान वालों की खांसी और स्वर बैठना। कोरेक्स होम्योपैथिक दवाओं बेलाडोना क्यू, ब्रायोनिया अल्बा क्यू, इपेकेक क्यू, ड्रोसेरा क्यू, सेनेगा क्यू, जस्टिसिया क्यू, ओसीमम सैंक्टम क्यू, मेधा पिपराता क्यू, आमोन म्यूरिटिकम 1X और इफेड्रिनम 1X की अच्छी तरह से सिद्ध रचना है। वयस्कों के लिए खुराक बिना पानी के 2 से 3 चम्मच, बच्चों के लिए 1 चम्मच बिना पानी के, दिन में 3 बार या चिकित्सक के निर्देशानुसार। कोरेक्स कफ सिरप के डॉक्टर और उपयोगकर्ता बिना किसी दुष्प्रभाव के बहुत प्रभावी दवा पाते हैं। कोई ज्ञात मतभेद नहीं है जो कोरेक्स को सुरक्षित बनाता है। हम आपसे अनुरोध करते हैं कि शीघ्र स्वस्थ होने के लिए पीड़ित होने पर कोरेक्स कफ सिरप का उपयोग करें। धैर्य से सुनने के लिए केंट फार्मास्यूटिकल्स बहुत आभारी हैं।